होता है इन्वर्टर कंप्रेसर, जो इन्वर्टर के 600 लीटर 500 लीटर में लगा रहता है ना, ये कंप्रेसर होता है और इसकी वेंडिंग U/W के हिसाब से होती है। ठीक है, ये इसका पंपिंग सेंट है। ठीक है, ये इसका जो प्रेशर बनता है यहाँ पे सिस्टम पंपिंग का होता है। और सबसे मेन चीज़ ये पत्ती, सारा काम ये पत्ती करती है। ठीक है, और एक और चीज़ मैं दिखा दूँ, देखो ये चीज़ होती है इसकी बुशिंग, और ये इसके अंदर देखिए पिस्टन चलता है, दिखा देता हूँ मैं आपको। ये मैग्नेट है, इसमें मैग्नेट की पत्ती है, ये देखो पिस्टन चलती है।